Now, West Bengal State BJP President Dilip Ghosh, who seems to have made it a habit to hog the limelight for all the wrong reasons, has now threatened to beat up Trinamool Congress leaders inside their houses and break their necks with bare hands using RSS training. Speaking at a protest meeting in his constituency of Kharagpur in West Midnapore district against the alleged attacks on his party Garda by Trinamool activists, Mr. Ghosh also warned of using third-degree methods on all those who voted for the ruling party. মারপিট আমরাও করতে পারি অর্ধেক লোক আরএসএস এর ট্রেনিং করা আছে এখানে খালি হাতে দু তিনটে ঘর মোছড়ে দাও আমার কাছে কোনো ব্যাপার না আমি তো বলছি যদি হিম্মত থাকে পুলিশকে ছুটি দিন এক সপ্তাহ পুলিশ থাকবে না বাংলায় দেখে নি কে কত মায়ের দুধ খেয়েছে খালি হাড় ভাঙার আওয়াজ মড় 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 খালি হাতে দুই সময় আমি বলে দিচ্ছি ওই রাস্তায় আমরা যেতে চাই না যার সত্যি হতে শক্তি থাকে কোন লোককে দেখায় না চমকায় না নেড়ি কুত্তা পিছনে পিছনে ভুকতে ভুকতে যায় পাড়া পর্যন্ত তারপর আর দম থাকে তাই বন্ধুগণ যে ছেঁচড়ামের রাজনীতি চলছে এটা বন্ধ হওয়ার দরকার আছে যার আইডিওলজি যার চরিত্র মানুষ স্বীকার করবে সে আরেক প্রবল সবাই সবার বক্তব্য রাখতে পারে সেটাকে যেন বিকৃত না করা হয় কারণ মুখ যেন বন্ধ না করা হয় আমি যে এত বড় জয় তবে কেন ভয় জিতেছেন আপনারা ভয়ের কারণ কি ভয় তো আমরা পাবো হেরে গেছে আমরা ভয় পাইনি আমরা রাস্তায় আছি ভোটের পর থেকে হিংসা শুরু হয়েছে একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মীদের নেতারা রাস্তায় ছিল যেখানে গণ্ডগোল আছে আমার প্রদেশের কোনো না কোনো নেতা ওখানে পৌঁছেছেন আজকে মারপিট ব্যাপক হচ্ছে তাও আমরা রাস্তায় আছি রাস্তায় থাকবো রাস্তায় আমরা সমস্ত হিসাব বুঝে নেবো এখানকার রাজনীতিকে পরিচ্ছন্ন করবো এই প্রতিজ্ঞা নিয়ে আর ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটি কর্মীকে আমি বলে দিতে চাই আপনারা ভয় পাবেন না গোটা দেশ আপনার সঙ্গে আছে কেন্দ্রের সরকার আপনার সঙ্গে আছে আপনার রাজ্য আপনার রাজ্যের সভাপতি আপনার সঙ্গে আছে দরকার হলে হিসাব যতদূর নিতে হয় আমরা নেবো ছাড়বো না This is democracy. There will be elections, and someone wins and someone loses. So one has to show that exemplary attitude that you should applaud or, you know, the winner. But here we have such a leader who is day after day commenting either about the women or on the children. Or you know, casting such remarks today, as you said, about beating up TMC followers. Very unfortunate. I mean, this is not the type of politics which should be practiced in West Bengal. Well, the state BJP chief, Dilip Ghosh, the man in the center of this controversy, now joins us on the phone line for more on this. Dilip Ghosh, can you explain your comments, why you made them? मैंने सुना आपने जो टेप चलाया वीडियो ये बात मैंने मेदिनीपुर में एसपी ऑफिस घेराव में बोला था और इसीलिए मैंने पहले उल्लेख किया कि आसाम में हम जीता है लेकिन एक किसी ऑपोजिशन पार्टी का कैडर के ऊपर कोई हाथ नहीं उठाया कोई क्रिटिसाइज तो नहीं किया हमने ऐसा ही डेमोक्रेसी होती है हम भी चाहते हैं बंगाल में ऐसा हो लेकिन चुनाव के बाद यहाँ हरेक जो ऑपोजिशन पार्टी के कैडर है लीडर है हमारे दो तीन कैंडिडेट्स का ऊपर अटैक हुआ उनका घर तोड़ा गया ऑफिस तोड़ा गया है एक हमारे वर्कर्स का डेथ हुआ है एक हाफ डेड वो हॉस्पिटल में है तो एक के बाद लेकिन एक भी टीएमसी कोई लीडर का या मिनिस्टर का आयुक्त का अपील नहीं आया कि हिंसा बंद होना चाहिए राजनीति के साथ हिंसा नहीं जुड़ना चाहिए इसीलिए हमको बोलना पड़ा हमारा अस्तित्व तो बचाने के लिए हमको भी लड़ना पड़ेगा तो जिस भाषा को समझता है उस भाषा से उत्तर देना चाहिए जी हम तो, समझते हैं क्यों तो दिलीप घोष जी आप ये कह रहे हैं कि अगर वायलेंस तृणमूल की तरफ से होगा तो आप भी वायलेंस से ही जवाब देंगे इज दैट द सॉल्यूशन हाँ हम बोले हैं कि डेमोक्रेटिक वे में यहाँ पॉलिटिक्स होना चाहिए लेकिन वो नहीं हो रहा है हमारा भी एक धैर्य का सीमा है अगर उसको पार कर जाएंगे तो हमको भी रास्ता में उतर करके जवाब देना चाहिए क्योंकि यही भाषा वो लोग समझते हैं और आपके जो बीजेपी सेंट्रल कमांड है उसकी तरफ से आपको कहीं से कोई सवाल खड़े करे गए हैं कि आप इस तरह की लैंग्वेज क्यों यूज कर रहे हैं इससे तो वायलेंस और बढ़ेगा बंगाल में खड़गपुर कंस्टिट्यूएंसी में आपके देखिए वायलेंस बंद करना हमारा जिम्मेदारी नहीं है हम शांति चाहते हैं लोगों ने मैंडेट दिया है उस आधार पर सरकार बनी है सबको शांति देना सबकी सुरक्षा देना यहाँ की सरकार की काम है और वो अगर वायलेंस चाहते हैं तो क्या करें हमको भी तो अपना बचना हमारा अस्तित्व बचाना है हमारे वर्कर्स को बचाना है
तो जिस भाषा को समझते हैं मैं उसी भाषा में बोलने का प्रयास किया है और मुझे कोई जवाबदेही करना नहीं इसके लिए किसी से। तो आप इसके ये जो आपने कमेंट्स बनाए हैं इसके लिए आप बिल्कुल भी अपोलोजेटिक नहीं है, आपको नहीं लगता कि इसमें कुछ भी गलत है? अपोलॉजी करें जो हमको खून करने के लिए तैयार है, हमारे वर्कर्स का मर्डर हो रहा है, हमारे स्टेट लीडर एक जो सेलिब्रिटी है रूपा गांगुली को दुनिया के लोग उनको रास्ता में पटक पटक के मारा जा रहा है, उसके लिए कोई अपोलॉजी पार्टी की तरफ से है सरकार की तरफ से? हम क्यों अपोलॉजी में जाएं? और पुलिस की तरफ से आए हैं लड़ेंगे, पुलिस की तरफ से आपको, आपने पुलिस को कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करी है जो अटैक्स हुए हैं, आपको लगता है कि एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई कमी रही है? एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ की पुलिस फोर्स को सिक्योरिटी चाहिए, सरकारी लोग उनको मारते हैं भगा भगा के, वो बोलते भैया हमारे पास मत आइए, पुलिस थोड़ा सा एक्टिव हुआ था प्रोएक्टिव, तो 5 SP को पुनर्बहाल किया गया जिनको हटाया था इलेक्शन कमीशन ने। इसका मतलब यहाँ की सरकार क्या चाहती है ये साफ है, यहाँ विदाउट ऑपोजिशन पॉलिटिक्स चलेगा सिंगल पार्टी का, ये तो हम नहीं मान सकते ना जी। ओके, थैंक यू वेरी मच दिलीप घोष।